ये देख सकते हैं स्टाइल से एक आवाज़ आ रही है, और जो आवाज़ आ रही है वो अल्लाह भली वार करें। ये देखें कार्बन है, देखें सामने पतरी फंस चुकी है जो रिम के अंदर, इस वजह से इसकी आवाज़ आ रही है। तो ये पतरी इसकी निकालेंगे और फिर सेट करते हैं इसे। अच्छा, ये कैलिपर की जो पतरी है ये टच हो रही है सर, ठीक है। इस पतरी को पीछे बैंड कर देते हैं ताकि टच ना हो, ये और फिर के चेक कराते हैं आपको। ये आप देख सकते हैं, इसको पतरी सीधी कर दी और चेक करें रिम कितना ख़राब हुआ है। अब भी देखें साउंड सेट हो चुका है, और जो व्हील साउंड था इसका, जो पतरी लग रही थी कैलिपर की, तो अभी देख सकते हैं रिम कितना ख़राब हो चुका है। देखें रिम पूरा कट गया जी, 2 से तक रिम इसका कट चुका है, बिल्कुल ये सारा रिम कट चुका है। तो जब भी आवाज़ आए आप दस्ती चेक कराएँ। तो अभी ये सेट हो चुका है, ये देखें कोई साउंड नहीं, जैसे आपने पहले देखी जो साउंड आ रही थी, तो अभी कोई साउंड नहीं, ठीक है। ये V8 है, और बड़ी गाड़ियों को चाहिए, जितनी बड़ी गाड़ियाँ हैं V8, प्राडो, वीगो से कोई भी व्हील आवाज़ आए, बेशक छोटी गाड़ी भी हो, तो व्हील आवाज़ जो भी आई आपको चाहिए दसी जाके चेक कराएं, ठीक है। नहीं तो नुकसान बढ़ जाए। देखें गाड़ी थोड़ा और चलता तो इसका रिम काट जाता है बिल्कुल, ठीक है, और काट जाता। और ये दूसरा भी चेक कर देते हैं। दूसरा इसका बिल्कुल ठीक है, कोई साउंड नहीं है, ठीक है। और पतरी अपनी जगह पे, तो जब भी डिस्कें चेंज करें लाजमी पतरी चेक कर लिया करें।